हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग एक ऐसे सिरप की बात कर रहे होंगे जिसने मार्केट में आते ही बवाल मचा रखा है। ये एक ऐसा सिरप है जिसे पीने के बाद सर्दी कैसी भी हो, कितनी भी पुरानी हो, वो आपको तुरंत ठीक हो जाएगी। 2 दिन के अंदर आपको रिजल्ट दिखेगा। बच्चे बड़े कोई भी ले सकता है। 100 ml का सिरप है। गेट सिरप का नाम है। गेट टू गेट कंपनी इसे मैन्युफैक्चरिंग करती है। दिल्ली एनसीआर में हर एक मेडिकल स्टोर पे आपको मिल जाएगा। कुछ इस प्रकार का गेट टू गेट दिखता है। अराउंड इसका एमआरपी 115 है। 110 रुपीज़ का आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा और एकदम शुगर फ्री है। डायबिटीज़ वाले पेशेंट भी ले सकते हैं। डायबिटीज़ का कोई नामो निशान नहीं रहेगा। आपके सिरप जो पिएंगे आप, उसके बाद आपके कफ और खांसी का एकदम नामो निशान नहीं रहेगा। कोई भी टैबलेट लेने की ज़रूरत नहीं है। ज़ीरो साइड इफ़ेक्ट है।